तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं सर्दी खांसी के इलाज के लिए एक स्पेशल काढ़ा। अभी सर्दियों का सीज़न चल रहा है और सर्दी खांसी और बुखार की जो तकलीफ़ है बहुत ही कॉमन है। तो घर में से ही जो चीज़ें मिल जाती है उसमें से बहुत ही आसानी से ये काढ़ा बन जाता है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो लाइक ज़रूर से करें और अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम काढ़े का मसाला बनाने वाले हैं। तो जितने भी हमने खड़े मसाले लिए हैं इसमें डाल के हम बारीक इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 8 काली मिर्च ली है। काली मिर्च जनरली खांसी, जुकाम और गले के दर्द में बहुत ही असरकारक होती है। 2 हरी इलायची डालेंगे। हरी इलायची बंद नाक और गले के दर्द में बहुत ही असरकारक होती है। 8 लौंग डाल देंगे। तो जो काली मिर्च और लौंग होती है दोनों में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। दोनों सर्दी और जुकाम में बहुत ही असरकारक होते हैं। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच अजवाइन के दाने। तो जो सीने की अकड़न और जो कफ हो जाता है सीने में उसमें बहुत ही असरकारक होती है। 10 मैंने तुलसी के पत्ते ले लिए हैं अच्छे से धो के। तुलसी जो हमारे इम्यून सिस्टम है उसको बहुत ही मजबूत करती है। 2 बड़े चम्मच मैंने अदरक को काट के ले लिया है। इसकी जगह आप सूंठ का जो पाउडर होता है वो भी ले सकते हैं। अब इसे हम बिल्कुल बारीक होने तक अच्छे से पीस लेंगे। तो इसे पीसने की वजह से हम जब इसे पानी भी डालेंगे तो इसके जो रस होते हैं वो बहुत ही अच्छे से हमारे पानी में मिल पाएंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह का मसाला बना लेना है आपको। अब हम एक कढ़ाई में 1 गिलास पानी डालेंगे और इसके अंदर हमने जो मसाला बनाया था वो डाल देंगे। अच्छे से इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी की जो नेचुरल प्रॉपर्टी होती है वो एंटीबैक्टीरियल होती है। सर्दी में ये बहुत ही असरकारक होती है। 1 बड़ा चम्मच गुड़ ले लेंगे। इसकी भी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, तो ये सर्दियों में आपको अंदर से गर्माहट देती है। तो इसे हम मिक्स कर देंगे और 5 मिनट तक इस मिश्रण को हम तेज़ आंच पे पकाएंगे। तो 5 मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को स्लो कर लेंगे और इसे धीमी आंच पर अच्छे से 10 मिनट तक पकाएंगे ताकि हमने जो मसाला बनाया है वो अच्छे से पानी में घुल जाए। तो 15 मिनट टोटल हो गया है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा मिश्रण है वो पक के बिल्कुल आधा हो गया है। तो ये हमारा काढ़ा रेडी है और इसे हम अब छान लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चाय छानने की जो छेनी होती है वो ली है और एक कप में इसे हम निकाल लेते हैं। ऊपर से हम चम्मच से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे मसाले को ताकि सारे जो इसके रस है वो हमारे काढ़े में आ जाए। तो ये जो मसाला हमने बनाया है इसे आप बिल्कुल भी फेंकना मत। आप जब भी चाय बनाएं तो उसके अंदर ये मसाला आप ऐड कर सकते हैं, तो चाय भी आपकी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा बन के रेडी है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसको आपको कैसे लेना है। तो अगर आप एडल्ट हैं और आपको ज़्यादा कफ और खांसी हुई है तो आप इसी काढ़े में थोड़ा सा पानी और मिला के आप इसे गर्मा गर्म बिल्कुल चाय के जैसे पी सकते हो। छोटे बच्चों को आप इस तरह से काढ़ा मत देना क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है और इतना गर्म वो नहीं सह पाते। और अगर आपको कम कफ और खांसी हुआ है तो एक कटोरी में हम 2 चम्मच हमारा काढ़ा ले लेंगे। अब इसके अंदर हम 1 चम्मच शहद ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो शहद आप जब भी ऐड करें तब आप ध्यान रखें जो काढ़े का टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इसे आपको हल्के गुनगुने काढ़े में ही ऐड करना है क्योंकि आयुर्वेद की दृष्टि से शहद को किसी भी गर्म चीज़ में नहीं डालना चाहिए। और अगर आप एडल्ट हैं तो इस काढ़े को आप इसी तरह से बना के दिन में 3 बार ले सकते हैं। और अगर आप बच्चों को दे रहे हैं ये काढ़ा तो आप उनको दिन में 2 बार दे सकते हैं। तो ये काढ़ा हमारा रेडी है फ्रेंड्स और इससे सर्दी बहुत ही जल्दी अच्छी हो जाती है। तो ये आप ज़रूर से घर पे बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।